अगर आप भी बिल्ली पालते हैं तो ये गलती बिल्कुल मत करना, वरना आप बर्बाद हो जाओगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हो सकता है, तो सुनिए ये सच्ची हदीस। इस्लाम में बिल्ली को एक पाक जानवर कहा गया है, इसलिए बिल्ली पालना जायज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि एक औरत सिर्फ एक बिल्ली के साथ बुरा सलूक करने की वजह से जहन्नम में चली गई। उसने उस बिल्ली को बांध कर रखा, न तो उसे खाना दिया और न ही उसे आजाद किया, ताकि वो अपने लिए कीड़े मकोड़े पकड़कर अपनी जान बचा सके। इसलिए जब भी कोई जानवर पालें तो उसका ख्याल रखें। क्या आपने कभी बिल्ली पाली है? कमेंट में जरूर बताएं।